मैं आपका रमीज़। और जैसा कि आपको पता है कि आज हमारे पास गाड़ी मर्सिडीज़ आई है सी क्लास, ठीक है। इसका मसला ये था, इसका आर्सेंट के कार्बन ख़त्म हो गए थे और जिसकी वजह से बैटरी चार्ज नहीं कर रही थी। और इसमें हम न्यू आर्टिफिशियल इंस्टॉल कर रहे हैं और इसका इंशाअल्लाह ताला जो मामला है वो आपको सारा बाद में कॉपी करते हैं। बिस्मिल्लाह।